Hello, Namaskar, Adab, and welcome to this video. And today I'm going to talk about the HOCD, or sometimes it's called TOCD also. मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हैं, but this is again with a new case study which I want to share with all of you who are suffering with it. My name is Ayush Chandra. I'm a common registered psychologist and I'm an OCD expert. I keep making videos on OCD, anxiety, fear, negative thoughts. So keep watching the content. Subscribe to channel if you haven't yet. अगर आपने subscribe नहीं किया है, please subscribe करिए. This channel is going to be very informative for your mental health and we provide genuine and scientific information for you. So today, coming back to the topic, HOCD and TOCD, homosexual OCD or transgender OCD, what they are. So I'll tell you about an example, all right? So usually what happens is that when people come to me, they have a lot of anxiety. They have a lot of anxiety about the thoughts, the type of thoughts that their mind has been coming up with. So the mind keeps telling them that you are attracted to the same gender, you are attracted to the same characters or the characters who are your gender. Suppose let's say ki my mind will say that, okay, you are attracted, Ayush, to male gender or male characters in a movie or an ad or somewhere. And it's not that attracted, you are sexually attracted. Or sometimes it says, what if you are sexually attracted? What if you become homosexual tomorrow? What if the sexual intimacy takes place? What if this happens? What if that happens? And it also tells you the full story sometimes. Ki the society will seclude you. You will not be liked by your family. Your girlfriend will leave you. Your boyfriend will leave you. Your mom and dad would abandon you. Lot of things like these keep haunting us when we have H or T OCD. So homosexuality ke related thoughts bar bar aate hain. Now I am going to talk in a very sensitized manner and sensitive manner because this is something I need to be quite mindful about. I'm not talking about a person who actually identifies themselves with any kind of orientation, okay? Because their distress is not about the thought. The distress could be about anything else, but not about the thoughts coming in the mind that what if, all right? Now when we're talking about HOCD, homosexual OCD, यहाँ पे thoughts आपको आते हैं अपने बारे में कि मैं होना नहीं चाहता. I don't want to be a homosexual. I'm a straight person. I've always been. But your mind keeps telling, how do you know? What if this? What if that? अगर हुआ तो क्या होगा? और कभी कभी वो पास्ट के एविडेंसेस देता है आपको, यू नो, यू वॉच दैट होमोसेक्सुअल एक्सप्लिसिट वीडियो देयर, यू लाइक दैट गाय, यू लाइक दैट गर्ल, वट एवर योर सेम सेक्सुअल ओरिएंटेशन, सेम जेंडर, सॉरी. सो इट कीप्स टेलिंग यू दैट काइंड ऑफ स्टफ. एंड नाउ अब एक इंसान क्या करेगा टू फील अश्योर्ड दैट आई एम नॉट होमोसेक्सुअल? क्या करेगा एक इंसान? हमें लगता है अट्रैक्शन हो रहा है सेम जेंडर से तो मैं होमोसेक्सुअल हूँ. अब इसका रिवर्स करना है, ब्रेन को आप शांत करने के लिए, समझाने के लिए कि नहीं, आई एम नॉट होमोसेक्सुअल, व्हाट विल यू डू? यू विल रीअश्योर, यू विल रीचेक. हाउ विल यू रीचेक? डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स पीपल डू एंड दे आर कंपल्शंस. लाइक व्हाट? पीपल मे बी गो एंड वॉच पोर्नोग्राफिक वीडियो समटाइम्स, एक्सप्लिसिट मटीरियल रिलेटेड टू द अपोजिट जेंडर समटाइम्स, जस्ट टू चेक वेदर देयर जेनिटल्स आर रिस्पॉन्डिंग टू दैट और नॉट, राइट? इवन टू द एक्सटेंट दैट दे गो फॉर पेड सेक्स वर्क समटाइम्स. They keep watching different contents that are sexually arousing just to check कि आपकी body arouse हो रही है कि नहीं, आपके genitals respond कर रहे हैं कि नहीं. ये करते हैं लोग recheck करने के लिए. और आपको ताज्जुब होगा जान के कि कई बार आप जब देख रहे होते हैं opposite gender और आप test कर रहे होते हैं तो आपको, for example, men में erection नहीं होता है उतना. Why? Because you are being fearful. आप कोई pleasure के लिए नहीं कर रहे हो ये चीज़, आप ये एज अ कंपल्शन कर रहे हो. कंपल्शन इज ड्रिवन बाय फियर, एंग्जाइटी, अनइजीनेस. एंड जब एक इंसान अनइजी होता है, अनकंफर्टेबल होता है, एंग्जाइटी के सेंटर्स एक्टिवेट होते हैं आपके ब्रेन के अंदर, तो आपको सेक्सुअल प्लेजर नहीं आ सकता बिकॉज दोनों अपोजिट स्विचेस हैं. ऑलराइट? तो आपको फील नहीं होता इरेक्शन या कोई भी, आई मीन फीमेल सेक्सुअल अराउजल के जो चीज़ें हैं वो भी नहीं होती हैं. तो इससे दिमाग और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो जाता है कि माई बॉडी इज नॉट रिस्पॉन्डिंग टू द अपोजिट जेंडर, व्हाट्स रॉन्ग? शायद मैं सही में होमोसेक्सुअल तो नहीं हूँ. विच एक्चुअली इज नॉट द केस. इट इज बिकॉज योर एंग्जाइटी एंड फियर इज दैट देयर एंड आपका कंपल्सिव बिहेवियर है. आप कोई अच्छे सुकून के लिए या आपको अच्छा लग रहा है इसलिए नहीं जा रहे हो, आप जा रहे हो चेक करने के लिए. एंड इसका विपरीत क्या करते हैं लोग अक्सर,
सेम जेंडर को देखेंगे और उनके माइंड में थॉट आएगा कि मेरा जेनिटल कहीं रिस्पॉन्ड तो नहीं कर रहा है, मेरा पीनिस, मेरा वजाइना कहीं रिस्पॉन्ड तो नहीं कर रही. तो ऐसे करके चेक करते हैं. कभी कभी क्या होता है, लोगों का हाइपर फोकस, सोमैटिक कनेक्शन, हाइपर फोकस रहता है आपका जेनिटल के ऊपर. एंड बॉडी का क्या है ना कि वेर एवर योर माइंड विल फोकस, वेर एवर इट इज़ हाइपर विजिलेंट, वेर एवर इट इज़ बींग फियरफुल अबाउट, दैट एरिया विल रिएक्ट इन अ सर्टन वे. हाइपर फोकस से ये होता है. ऑलराइट, पूरी बॉडी में ही आपको सेंसेशन होती है, हर सब आपको भी होती है, मुझे भी होती है, लेकिन व्हेन आई एम फोकसिंग ऑन अ स्पेसिफिक पार्ट, डेफिनेटली दैट एरिया विल गिव सम सेंसेशन, एंड दैट सेंसेशन इज देन इंटरप्रेटेड बाय द ब्रेन दैट ओ सी योर जेनिटल रिस्पॉन्डिंग. इवन इफ यू आर नॉट हैविंग अ प्रॉपर इरेक्शन और योर वजाइना इज नॉट रिस्पॉन्डिंग एग्जैक्टली द वे इट शुड, बट स्टिल योर ब्रेन इज सेइंग सी इट ट्विस्ट, एक रिस्पॉन्स, एक हल्का सा सेंसेशन है, तो इसका मतलब है दैट यू हैव बीन सेक्सुअली अराउज्ड. कंप्लीटली अनट्रू, इट्स बुलशिट. इट इज बिकॉज यू आर स्टक इन दिस लूप ऑफ ओसीडी. प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स से रॉन्ग मैसेजेस आ रहे हैं, बेसल गैंग्लिया में जा रहे हैं, एमिग्डाला रिस्पॉन्ड कर रहा है, कॉर्डेट न्यूक्लियस, सारे एरियाज जो हैं ब्रेन के ओवर एक्टिवेटेड काम कर रहे हैं विदाउट एनी रीजन. ऑलराइट, समझो कि आप इतने फियर में होते ही नहीं अगर आप होमोसेक्सुअल होते. ऑलराइट, आप इतने फियर में नहीं होते कि मेरे को नहीं होना. ऑलराइट, वन मोर थिंग, कभी कभी आपको लगता है इस चीज के अंदर कि एंग्जाइटी हो रही है तो ठीक है, मतलब मैं नहीं हूं होमोसेक्सुअल. एंग्जाइटी बंद हो जाएगी, इसका मतलब मैं कंफर्टेबल हो गया इस थॉट से. कंप्लीटली रॉन्ग अगेन. डोंट बिलीव इन दिस बुलशिट आइडिया ऑफ ओसीडी. आपकी एंग्जाइटी चली जाएगी सेम जेंडर के साथ, सेम सेक्स के साथ आपको कुछ नहीं फील होगा तो कोई दिक्कत नहीं है. एवरीबडी हैज दैट काइंड ऑफ एन ओरिएंटेशन एंड दैट इज हाउ पीपल फील यूजुअली व्हेन दे आर कंफर्टेबल. ओसीडी है तो डर लगेगा. ऑलराइट, अंडरस्टैंड your mind, it plays games, लेकिन I know अकेले समझना मुश्किल है. Please, I always tell you, YouTube is not the treatment, it's for awareness. Come to therapy, take consultation and get your life back on track. You're missing out on a lot of opportunities in life. आपका career, education, रिश्ते सब अटके हुए. Your family, your relations, they're not working optimally. आप नहीं कर पा रहे हो best अपना. Please treat yourself, don't be harsh on yourself. Take care guys, I'll see you in the next video. If you have more questions and doubts, please drop it in the comment section. I'll answer that in the next video. Till then, take care and keep beating your fears like a pro.